أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم هزارون لاکھوں کروڑوں ضرور نبی آخر زمان احمد مجتبی حضرت محمد مصطفی و طیت الصنا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر اور آپ کی آل پر دوستو یہ میرے رب کے فیصلے ہیں وہ جسے چاہے وہ عزت دے دے وہ قادر مطلق ہے وہ ان اللہ علا کل شین قدیر ہے وہ چاہے تو روڑیوں پہ برسے وہ نہ چاہے تو محلوں پہ بھی نہ برسے اینی آؤ دوستو میں خصوصی طور پر تمام اہل گجرات ضلع گجرات کے تمام شوقین حضرات کو یہ مبارکباد دوں گا کہ میرے رب کی تدبیریں ہیں کہ آج سے چند سال پہلے ہم پپلا ان کا شوق دیکھنے جایا کرتے تھے اور واقعی وہ ایک اچھے شوقین ہیں ایک اچھے کھلاڑی ہیں میں خصوصی طور پہ استاد محمد اکمل خان کے لیے خیل آف پپلا جو کہ آج تک میرے آئیڈیل بھی ہیں ان کا شوق ہم دیکھنے جایا کرتے تھے کمال کا شوق انہوں نے کیا کمال کے ریکارڈ انہوں نے بنائے کمال کے کبوتر انہوں نے اڑائے اور اس کے ساتھ ساتھ ان کا ایک یہ ریکارڈ بھی ہے کہ انہوں نے ہیڈ ٹرک کی ہوئی ہے جیٹھ کے حوالے سے کے لیے خیل گروپ نے استاد اکمل خان کے لیے خیل آف پپلا اور ان کے بھتیجا استاد زیاد حسن خان آف پپلا اینی آؤ دوستو ریکارڈ بنتے ہی ٹوٹنے کے لیے ہیں اس سال جیٹھ 2023 میں سید برادران جمال پور سیداں سید منیر حسین شاہ صاحب سید صغیر حسین شاہ صاحب سید خرم شاہ صاحب دوستو سید خرم شاہ صاحب سید منیر حسین شاہ صاحب ظاہر ہے ان کا ایک اپنا ڈیری فارمنگ کا بھی معاملات ہیں صبح ارلی آتے ہیں اب وہ چلے گئے ہیں تو آج کچھ دوست ہمارے پپلا کی نمائندگی کرتے ہوئے یہاں آئے انہیں ویلکم کیا گیا اور میں سمجھتا ہوں کہ بڑی اچھی بات تھی اس چھت کے لیے بھی اچھا ہوا آج دوستو جس وقت صبح گجرات میں کبوتر اڑائے گئے تو صبح 4:30 بجے سے ہی بارش پانچ بجے کالا بارش ہونی سی نہیں پانچ بجے بارش ہوندی ہے پھر تے ساڈے نا یو پی ایس دی تار ہے اوتھے او پوڑیاں چڑھ دیاں سال ہی نا او جوڑ لگیا ہے او تار لے گئی تو دوستو ہوا صبح اس طرح کہ بجلی نہیں تھی یو پی ایس کا یہ کالا خان آپ کو ساری رودات بتائے گا اس نے کیا کیا ظاہر ہے کمیٹیوں کو ایک ویڈیو بنا کے بھیجنی ہوتی ہے یہ ضروری ہے یہ کمیٹیوں نے ایک ٹورنامنٹ کا قاعدہ قوانین رکھا ہوا اور بڑی اچھی چیز ہے تو اس نے کیا کیا کہ وہ یو پی ایس کی تاروں کو لگانے کی بجائے اس نے اسی کھڈے میں جس کھڈے کے باہر ہم کھڑے ہیں انہی 11 کبوتروں کی جو آج صبح 6 بجے اڑ کے اور آخری کبوتر 7:52 پر بیٹھا ہے کوڈو اللہ پاک اسے نظر بد سے بچائیں اس نے گجرات کی وہ شان ہے گجرات کا نام اس نے فخر سے بلند کیا ہے تو اس نے یہ مناسب سمجھا کہ موبائل کی لائٹ آن کر کے جلدی جلدی یہ جس کھڈے کے دروازے کے سامنے میں کھڑا ہوں دو منٹ رہ گئے بارش لگی ہوئی تھی یہ کالے خان آپ کو یہ سارا معاملات جو ہے اپنی زبانی سنا رہا ہے جی کالے خان بتاؤ یار جی لالائی مورا شرا لگا لیے کھڈے جی اچھا جی اے کھڈے صرف 11 ہی کبوتر نے تے چور کوئی کبوتر نہیں اچھا ہن وی 11 نے کل وی جس ویلے اسی لانی ہے تے 11 کبوتر تے مورا شورا لوا لیے نے تے لائٹ ہو گئی بند او جڑا نا ساڈے یو پی ایس دی تار لے گئی تے ویکھن گیا تے کوئی نہیں پھر او منصف بندہ آئی مووی میں وی بنانی ہے تے میں وی بنانی وہ پھر ایک انہیں ٹارچ بالی ایک میں بال کے رکھ کے پھر بایا سا مووی بنائی مطلب موبائل ٹارچ سے جی وہ بنا کے اندر باہر بارش لگی ہے تے بارش لگی ہے پھر میں باہر کڈ کے ڈا کے پھر مووی بنائی ہے باہر جس ویلے ڈا کے پھر میں مووی ڈانیا سال دی بنائی وہ بھی گروپ سٹی پھر وہ بھی سٹی اچھا جی ہاں کیونکہ باہر بارش آئی تو دوستو یہ آپ نے رودات سنی کچھ پرسپشنز قائم کی گئیں پنجاب کی سطح پر سوشل میڈیا کے حوالے سے میں سمجھتا ہوں کسی کے اوپر رائے زنی کرنی سینہ گزی کرنی یہ کوئی اچھا عمل نہیں ہے اور آج سوشل میڈیا پہ وہ لوگ تنقید کر رہے نظر آتے ہیں جن کے گھروں میں میری طرح کبوتر بھی نہیں ہیں وہ بھی اپنی آراء قائم کر رہے ہوتے ہیں پرسپشنز دے رہے ہوتے ہیں اظہار کر رہے ہوتے ہیں اینی آؤ
मैं खुरम शाह, सैयद मुनीर हुसैन शाह साहब, सैयद सगीर हुसैन शाह इन सैयद बरादरान की तरफ से उनके बियाप आप उनकी छत पे खड़े बांगे दोल ये बात कर रहा हूं कि अगली तीन उड़ाने रहती हैं, जितनी भी कमेटियां हैं पंजाब की जिसमें ये छत शामिल है, हम उन्हें दावत दे रहे हैं, वो आए, उन्हें वार्म वेलकम किया जाएगा, उनकी खिदमत भी की जाएगी और उन्हें शौक भी दिखाया जाएगा, कबूतर भी दिखाए जाएंगे, मोरें भी चेक करवाई जाएंगी, हर चीज उन्हें करवाई जाएगी। मैं बांगे दोल, ये सैयद बरादरान यहां नहीं है, मैं उनके भी आप ये बात कर रहा हूं कि आइंदा उड़ानों में भी अगर कोई कमेटी के हवाले से नहीं, लोगों की बात तो लोगों से हमें क्या गरज है, लोगों का क्या है। लोग तो आज ऐसी ऐसी बातें करते हैं, खुदा की कसम मेरे जेब में ऐसी ऐसी बातें पड़ी हुई हैं, अगर मैं लोगों के सामने वो बातें जाके कर दूं तो इस पंजाब में आग लग जाए। एनी आओ, हमें इससे कोई गरज नहीं है। और ये आज अच्छा हुआ सैयद बरादरान के लिए कि बाहर से लोग आए, और आज गुजरात वालों आप कितने खुश नसीब हो, ये शहीदों, गाजियों, कलमकारों और औलिया कराम की धरती वालों आज आप कितने खुश नसीब हो कि कभी हम उन लोगों का शौक देखने जाया करते थे, आज उनके नुमाइंदे, हमें ये सबसे बड़ी खुशी हुई कि हमने उनकी मेहमान नवाजी की, उन्हें वार्म वेलकम किया। और आप यकीन करें, आप कबूतर परवर हैं, काले खां यहां मौजूद है, कबूतर एकदम आके बैठ जाए तो कबूतर परवर जो है उसको हाथ नहीं लगाने देता, वो कहता है दो मिनट इसको बैठने दो, आराम करने दो, तब हम चेक करवाएंगे। खुरम शाह साहब बाहर बैठे हुए थे, कबूतर बैठता गया, कबूतर ने पंजे जाल पे लगाए, काले खां ने कबूतर पकड़ के ला के पिपला वालों के उन नुमाइंदों को कहा, जनाब ये देखे, ये हमारा कबूतर उड़, इस तरह कोई भी नहीं करता। एनी आओ, ये अच्छी बात थी इनके लिए भी, अरे गुजरात के लिए भी, शोक के लिए भी। तो आइए दोस्तों, मैं आपको उस खुडे में लेके जा रहा हूं, उसकी कुछ निशानियां तो आपके पास होंगी उस खुडे की, अगर कबूतर नीले पीले चीने किसी को नजर आए हैं तो उस खुडे की भी चंद निशानियां उसके पास होंगी, उस खुडे की भी दीवारें हैं उसकी, उसमें अपर्चर लगे हुए हैं, पीछे से मिट्टी भी उखड़ी हुई है। काले खां लाइट ऑन करो, ये वो लोग दोस्तों, वो केज है जिस केज में सुबह काले खां ने अपने इन्हीं 11 शहजादों को, ये गुजराती शहजादे जिन्होंने गुजरात का सर फखर से बुलंद किया। और आप यकीन करें कि कैसी तारीख मुरतब हो गई है गुजरात की सरजमीन से, रिकॉर्ड बनते ही टूटने के लिए है, मगर शायद ही क्यों खिलाड़ी इतनी बड़ी कामयाबियां, 3 रोजा, 5 रोजा, 6 रोजा, 7 रोजा, आज कोई 8 रोजा टूर्नामेंट भी थे, बैनोलेजलाई टूर्नामेंट थे, पंजाब के बड़े बड़े टूर्नामेंट थे, गुजरात के टूर्नामेंट थे, इन तमाम टूर्नामेंटों को जीतकर सरजमीन गुजरात से सैयद बरादरान ने वो तारीख रकम की है कि मेरा ख्याल है इस तारीख को तोड़ते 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 शायद कोई चंद साल लगे, बाकी रिकॉर्ड बनते ही टूटने के लिए है। ये वो खुडा है, इस खुडे की जरा थोड़ा सा जूम करके बनाओ, सामने बनाओ, ये वो खुडा है जिस खुडे में सुबह उस्ताद काले खान ने लाइट ना होने की वजह से मोबाइल की टॉर्चें जला के, क्योंकि 2 मिनट रह गए थे इनके कबूतर उड़ाने में, इसको जल्दी से मोबाइल की टॉर्च, और बाज लोगों ने परसेप्शनें कायम की, सोशल मीडिया पे बातें की कि जी इनके जो कबूतर उड़े थे उनमें कोई चीने थे, कोई नीले थे, कोई पीले थे, तो ये वही 11 कबूतर उड़े हैं। इसके साथ साथ मैं एक और बात की भी वजाहत कर दूं कि पंजाब की सतह पे ओपन कबूतर है, आपके जितने कबूतर काम हो आप डाल सकते हैं, मगर फरहान पिजन शॉट्स फेस्टिवल गुजरात जो के चौधरी भाव नासर और उस्ताद नोमी जोड़ा की जेर निगरानी वो टूर्नामेंट मुनक्द हो रहा है, उसमें फिक्स 11 कबूतर, आप सिर्फ 11 कबूतर तक चेंज कर सकते हैं। शाहजी के उस हवाले से, फरहान पिजन स्पोर्ट्स फेस्टिवल के हवाले से, इनके 9 कबूतर जो हैं वो बाहर रहे हैं रातों को, उनमें से कुछ कबूतर वापस भी आए हैं, और आज भी इन कबूतरों ने, मैं सलूट करता हूं इन कबूतरों को कि आज भी इन्होंने बारिश के थपेड़े से सुबह मौसम की सख्ती बर्दाश्त की, सख्ती से मुराद मेरी बारिश थी, गर्मी नहीं थी। इसके अलावा 5 तारीख को भी आपने देखा कि 5 तारीख को इस पट्टी पे
बहुत सारे लोगों के साथ जो है वो मैंने करियाला में जाके राजा कमर आफ्ताब खम्बी, फिर गुज़श्ता रोज सैयद हसन शाह साहब की बातें भी आपने सुनी। मैंने उन लोगों की छतों पे गया हूँ, मैंने उनके एहसास को देखा है, महसूस किया है। और आज इसी वाले से आप यकीन करें कि मैं चोरी साहब की छत पे नहीं गया, क्योंकि उनके सुबह 5 कबूतर जरा, वहां भी बारिश थी, सियालकोट में भी बारिश हुई। और सुनील ये है कि सियालकोट के कोई नक्शा जो है पोजिशनों के हवाले से अच्छे हैं। एनी आओ दोस्तों, ये वही खुडा है, वही 11 कबूतर है आज जो सुबह 8वीं उड़ान में उड़ाए गए थे। अगर किसी को शक है जूम करो यार, जरा जूम करो। अब जरा लाइट है तो मोबाइल लाइट में, टॉर्च लाइट में या आम लाइट में जरा फर्क होता है। ये बात थोड़ी सी आप जहन नशीन कर लीजिएगा। एक एक कबूतर वहा यार, एक एक कबूतर वो करके वहा। ये दोस्तों कर खाया इस कबूतर का की ना यार, एड अच्छी नहीं, ब्लैक प्रिंस। ये ब्लैक प्रिंस जो है छोटू, असवज में एक उड़ा था, उसकी 5 उड़ानों के कोई 60 घंटे थे। और ए सामने जड़े ए सामने हाँ वो नवा पाया बटेरा है अगे लाख है 05 जी, ए सड़क वाला बहुत है, सड़क वाला है उस थले, ए भी 05 25। अच्छा, ए दी सिर्फ ए दी छाती दे सुवा रंग लग गया और किसे नहीं। अच्छा अच्छा, एक मादी है बकाया 10 नार ने जी। ए थले Z32 दोस्तों जी, वो छोटा शर्मीला, ये छोटा, ये अगर आप इसको देखें, जिन लोगों ने शर्मीले कबूतर देखे हुए हैं वो थोड़ा सा इसका अभी कलर जो है थोड़ा सा, और ये पट्ठा है, बच्चा पट्ठे है, जवान बच्चा है ये। कितनी कली का बच्चा पट्ठा सी? 7 पार का बच्चा पट्ठे, 7 पार का ये बच्चा था। इसके पारों खेड़ के ये शर्मीला ब्रीड, शाहजी के घर की अपनी ब्रीड है ये। और ये सारे कबूतर उनके अपने घर की ब्रीडों के तैयार, साईं कबूतर, साईं। ये देखें अगर आप इसको, इसका बैठना साईं कबूतर, इसका नाम काले खां ने रखा हुआ है। अगे उत्ते आ जाए, कोडू नहीं नहीं कोडू नहीं, उत्ते जड़े करनल, अगे वटी जरा आ गया, ए ए करनल है, करनल साहब ने, ए करनल माशाल्लाह, ए काले मुंह वाला नवा पाया बाज। ये दोस्तों पीछे हट जरा, पीछे हट। ये काले मुंह वाला कबूतर दोबारा, जिस वक्त कबूतर शाहजी के रात को नहीं बैठ सके तो उसकी जगह ये डाल। अब ये जो है नीचे, ये करनल के नीचे ये है वो कोडू, वाह कोडू। काले खां कोडू की उड़ाने कितनी कितनी है? पहली उड़ान का जरा टाइम बताओ ना, कितनी पहली उड़ान में किस वक्त बैठा है ये? पहली उड़ान बैठे है 7:35:50 माशाल्लाह। दूसरी प्रवास बैठे है 7:58:45 जी जी। तीसरी दे बैठे है 7:56 पूरे जी जी जी। अब चौथी दे 7:51:50 जी। फिर पंजवी दे 6:24:30 जी। फिर अपना छेवी दे बैठे है 8:14:30 जी जी जी। सतवी दे बैठे है 7:30:30 जी। अठवीं दे बैठे है 7:52:45। काले खां सारियां प्रवाजें दी 7 बजे तो बाद दी सारी 7 बजे। आज टोटल 8 प्रवाजें जिन्हें टोटल किन्ने घंटे बना रहे हैं? 7 बने 102:31:48। ते आज दे पाई है? आज दे ये पाई कोई नहीं है। किन्ने घंटे आज बनाए? आज 6 बजे उठे है जी, ते 7:52 ते बैठा है। किन्ना टाइम बनता है तकरीबन? मैं 13 घंटे 13 हो पाई है जो तकरीबन 116 घंटे बन ही जाते। ये दोस्तों ये वो कोडू जिसकी बात कारे खां आपको सुना रहा था, अल्लाह पाक इसे नजरे बात से बचाएं। तो मैं एक दफा फिर वो खुडा है, ये जिन दोस्तों ने कोई परसेप्शन जा राय कायम किए ये वही खुडा है, किसी दूसरे खुडे में बिठा के इनको नहीं बनाई जा रही। और कारे खां ने सुबह जल्दी में 2 मिनट रहते थे ऐसे बनानी पड़ी वीडियो,
और फिर वीडियो बनाने के बाद इसने इसी कूड़े से कबूतरों को उड़ाया भी है, उसकी वीडियो भी उसने वायरल की है। एनी आओ ये काले खां यार इंग्लैंड तो ना सैयद अली ने वो आंदे ने कि मेरा सलाम जड़ा है ना मेरे उस्ताद नू दे दे ओ, ना है उन्हां दा पीरां दा की ना है इधर गए ने चौधरी नवान है इधर झंडिया हाँ ऐ माशाल्लाह सलाम लाला जी मेरी तरफ से भी जी मेरे उस्ताद मोहतरम को मुबारकबाद पेश कर दें अली शाह मोमदीपुर आल मुकीम लंदन खुरम शाह उन्होंने शागिर्द ने खुरम शाह साहब के शागिर्द हैं जी इंग्लैंड में हैं। शाह जी आपको बहुत बहुत मुबारक हो, आज आपके उस्ताद जी ने एक तारीख रकम कर दी है सवाल। तो दोस्तों ये वो स्कार्ड था, ये वो खुडा था, ये एक अकेली मादा है, इसमें बाकी तमाम के तमाम जो है वो नारे हैं। माशाल्लाह कोडू भी जरा इधर सामने कर लिया जरा कोडू। ये दोस्तों काले खां का वो कोडू कबूतर जिसने इनके ब्लैक प्रिंस की तरह इसने भी तारीख रकम की है, आठों की आठ परवाजें इसकी 7:15 बजे के बाद की हैं तकरीबन, और आज भी ये 7:52 मिनट पर अपने घर बैठा है। माशाल्लाह।